दोस्तों आज हम खांसी के लिए बहुत ही लाभदायक दवाई बना रहे हैं। इस दवाई को खाने से हमें खांसी में एक ही दिन में आराम मिल जाता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो के अंत तक बने रहिए। चलिए फ्रेंड्स, आज हम कुछ नया सीखते हैं। एक कटोरी लेंगे और कटोरी में हम 2 चम्मच जीरा डालेंगे। गैस ऑन करेंगे और गैस पर हम तवा रखेंगे। तो तवे को हम गरम कर लेते हैं। तवा गरम हो गया है तो जो हमने जीरा लिया है उसे हम तवे पर डाल देते हैं। जीरा हम भून लेते हैं और चम्मच से बराबर चलाते रहेंगे जिससे जले ना। तो आप देख सकते हैं जीरा का कलर चेंज हो गया है और ये भुन गए हैं। गैस ऑफ कर देंगे और कटोरी में हम भुना हुआ जीरा निकाल लेंगे। अब हम जीरा पीस लेते हैं। तो जीरा हम बेलन से पीस रहे हैं, आप किसी भी चीज़ से पीस सकते हो। तो जीरा हमें ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, हल्का हम दरदरा ही पीसेंगे। तो आप देख सकते हैं हमें इस तरह से जीरा पीसना है। जो पिसा हुआ जीरा है हम कटोरी में निकाल लेंगे। एक प्लेट में हमने गुड़ लिया है। तो 2 चम्मच हमारा जीरा था और 3 चम्मच हमने गुड़ लिया है। गुड़ को हम हाथों से मसल लेंगे और पिसे हुए जीरे में डाल देंगे। जीरा और गुड़ को दोनों चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिला लेंगे। तो दोनों चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब हम इनकी छोटी छोटी गोलियां बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमें इस तरह से गोली बनाकर तैयार करना है। इसी तरह से हम सारी गोलियां बना लेते हैं। तो देख सकते हैं हमने सारी गोलियां बनाकर तैयार कर ली हैं। तो एक आपको सुबह लेना है और एक आपको शाम को लेना है। आपको खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।